भाई गेम में गोल्ड कैसे कमाएं? हेलो भाई, इसमें लोड वहाँ छोड़ दिया फिर भी पैसा नहीं मिल रहा। तो हेलो गाइस, मेरा नाम है एलेक्स और मैं हूँ वर्चुअल दुनिया का ट्रक ड्राइवर। और आज मुझे ले जाने ये सीमेंट के कट्टे जो पता नहीं किस कंपनी के हैं। बाकी कुछ नहीं भाई, ट्रक चलाने में मजा तो बहुत आ रहा है। क्या व्यू आ रहा है यार। अब भाई ऐसा मत बोलना कि भाई दारू पी के गाड़ी चलाता है। भाई मैं पीता तो नहीं हूँ, लेकिन दोस्त ने जबरदस्ती पिला दी। तो भाई अब बात करते हैं मुद्दे की। अगर आपको भी गोल्ड कमाना है तो भाई मेरी बायो में लिंक है यूट्यूब चैनल की, तो आप वहाँ जाकर ये वाली वीडियो देख लेना। आपके द्वारा पूछा गया हर क्वेश्चन का रिप्लाई उसी वीडियो में है।